सेलिंग स्टोन, क्या आपने कभी सुना है दोस्तों? एक पत्थर एक जगह से दूसरी जगह चलता है। हैरान करने वाली बात है ना दोस्तों। ऐसा हो चुका है। एक पत्थर एक धातु की तरह है जो हिल डुल नहीं सकता। इसे कोई बाहरी ताकत हिला नहीं सकता, वरना हिल भी नहीं सकते। लेकिन दोस्तों कैलिफोर्निया और नवादा के बीच स्थित एक टेडी वेल नेशनल पार्क है। लेकिन दोस्तों कैलिफोर्निया और नवादा के बीच डेली वैली नेशनल पार्क में हो रहा है। यहाँ दोस्तों यहाँ पत्थर रातों रात इधर उधर खिसक रहे हैं। वह भी अपने पीछे मिट्टी के निशान बनाते हुए चले आ रहे हैं। आज से लगभग 100 साल पहले साइंटिस्ट ने इस चीज़ के ऊपर नोटिस किया था। इसके पीछे का कारण बताते हुए उन्होंने सिद्धांत दिए थे। कई लोग एलियंस का चमत्कार कह दो तो कई लोग कुछ और, इसके अलावा कई वैज्ञानिक इसके पीछे का थ्योरी मैग्नेटिक को दिया है। जिससे दोस्तों जिसमें धरती की मैग्नेटिक से पत्थर का डायरेक्ट असर पड़ता है, जिससे पत्थर इधर उधर खेलती रहती है।